કેમકે એના ઘણા ઘણા બધા કારણો છે એક તો જો ત્યાં આપણે ત્રણસો સિત્તેર પછી આજે પથ્થરમારની ઘટનાઓ બહુ બનતી હતી પ્લસ આપણા જે ભાઈઓ ત્યાં ફરવા જતા હતા એની ઉપર જે હુમલા થતા હતા આ બધી વસ્તુ અત્યારે સ્ટોપ થઈ ગઈ છે એના એટલે એના માટે મોટો બેનિફિટ આપણા હિન્દુ ભાઈઓને બધાને મળી રહ્યો છે ઉપર સીટ બી તરફ એવું કહી રહ્યું જો દીપર દીપસે ત્રણસો સિત્તેરમાં જે ત્રણસો સિત્તેરમાં આટલી પાછો આવશે મારા માનવા પ્રમાણે એવું છે કે ત્રણસો સિત્તેર ના હટાવી જોઈએ કેમ કે આનાથી જે પહેલાંના જે દંગા પ્રસાદ થતા હતા એ બધું ફરીથી થવાના ચાન્સી રહે છે બરાબર છે તો આ વિપક્ષનો આ જે મુદ્દો છે કે પાછું લાવવાનો એ મારા મંતવ્ય પ્રમાણે ખોટો છે જમ્મુ કાશ્મીરમાં ત્રણસો સિત્તેર આર્ટિકલ હટ્યા પછી પ્રથમવાર ચૂંટણીની શરૂઆત થઈ ગઈ છે શું કહેવું છે એનાથી બહુ સારી શરૂઆત કહેવાય મતલબ એક અચ્છી શરૂઆત હૈ મતલબ આપણે દેશમાં કોંગ્રેસને એક સાલ શાસન ક્યાં મતલબ પ્રજાઓ ગુમરાહ રખા जब कश्मीर में जब भी हुआ था उस टाइम कांग्रेस की सरकार थी नरसिंह राव बड़ा प्रधान थे जो भी थे बड़ा प्रधान तो वहाँ के पंडितों को घर बार के बहन बेटियों की इज्जत लुटी है वो कश्मीर आप पिक्चर देखो तो कहने मतलब अपने देख सर के अपना शर्म सर झुका के आजा के अपने आजाद हिंदुस्तान में रहते हैं आज बहन बेटियाँ किस ना से घूमेगी आज गुजरात में देखो बहन बेटियाँ आधी रात नवरात्रि आती है चाहे कोई भी फंक्शन हो रात को आधी रात बिना वे घूमती है शादी सद कुमारी ऐसा मतलब अपने देश में चाहते हैं तो नरेंद्र मोदी जी का पगला बहुत सराहनीय है तीन सौ सत्तर उठा तो बहुत अच्छा किया उनको सैल्यूट करता हूँ मैं दिल से एज वाइज वो भी सेवनटी फाइव के मेरे भी सेवेंटी फाइव की एज है बहुत और मैं गर्व गर हूँ हमारे देश को ऐसे प्रधानमंत्री मिले हम सभी भारतीयों को उन गर पर गर्व है विपक्ष कई दीजिए जीतें तो, तो, तो नो आर्टिकल सौ लाओ नहीं जी तो सवाल ही नहीं है कांग्रेस का तो जो मूर्ख होगा वही वो वोटिंग करेगा बीजेपी बीजेपी ओनली बीजेपी कांग्रेस का तो किसी हाल में लाना ही नहीं है मैं उसके बारे में बोलना चाहता हूँ कि धारा तीन सौ जब से हटा तब से जम्मू कश्मीर में हालात तो अच्छे हैं और पहले जो वहाँ वा, पे करप्ट होता था वो अभी बंद है महिला सुरक्षित है वहाँ पे अभी जैसे पहले की सरकार में जो भी दिक्कत आती थी बाहर महिलाओं को घूमने में जाने में जो तकलीफ थी मोदी सरकार के आने के बाद बहुत बढ़िया वहाँ पे काम चल रहा है और सेफ्टी भी बढ़ गई है अभी जो आर्टिकल 370 सौ सत्तर उसके बाद मैं चाहूँगा कि वहाँ पे फिर से जो मोदी सरकार ही आए और बीजेपी को मत दे लो विपक्ष कह रही है कि अगर वो वहाँ पर फिर से जीतती है विपक्ष का मुद्दा जो विपक्ष ला रही है वो गलत मुद्दा है वो अपने हित में नहीं है हिंदुओं के हित में नहीं है ये चीज बेकार होगी फिर क्योंकि तीन सितर हटने के बाद जो सेफ्टी महिलाओं को वहाँ पे मिली है प्लस वहाँ जो जम्मू कश्मीर के पंडित पंडित लोग जो भारत के रहते थे उनको जो मिला है वो नहीं हटना चाहिए तो आता लोगों मंतव्य अपडेट रहते रीतम न्यूज साथ जोड़ाये रह